अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। एवरीबॉडी क्या हाल हैं? ठीक हैं? उम्मीद है खैरियत से होंगे। सर्दी का मौसम जो है वो आहिस्ता आहिस्ता बढ़ रहा है। इसमें ज़ुकाम, नज़ला, खांसी वगैरह बहुत सारे ऐसी चीज़ें हैं जो अब बस मौसम के साथ साथ वो बीमारियां शुरू हो जाएंगी। तो जनाब आपको मैंने ये आज जो मेरा टोटका है वो है खांसी पर। अक्सर लोगों को खांसी में दो तीन दफ़ा बना चुका हूँ, ये दो दफ़ा पहले भी बना चुका हूँ और अब तीसरी मरतबा ये खांसी पर बना रहा हूँ। तो इसके लिए आप जब बहुत ज़्यादा खांसी तंग करना शुरू कर दे तो मुख्तलिफ़ चीज़ें इस्तेमाल करता है, नहीं आराम आ रहा, तो फिर मैं आपको एक छोटा सा टोटका बताता हूँ। आपने ये करना है कि रात के वक्त छोटा सा एक बर्तन ले, जैसे कटोरी टाइप बावल जिसको कहते हैं, छोटी सी कटोरी, उसमें एक अदद प्याज, ठीक है ना, उसकी क्या कहते हैं, गट्ठी, गंडी जिसको बोलते हैं हम अपनी ज़ुबान में, वो आप उसमें काट के, ठीक है ना, पीसेस काट के उसको, प्याज को उसमें डाल दें। और फिर आपने उस पर जो है ना क्या कहते हैं, प्याज पर आपने शहद डाल देना एक चम्मच। रात भर आप उसको छोड़ दें। सुबह जब आप उठेंगे तो वो प्याज का पानी और शहद जो है ना वो, उसको आप मिक्स करके, और जो प्याज है उसको कपड़े से छान लें। यानी प्याज का गूदा जो है वो बाहर निकाल के फेंक दें, और वो जो शहद और प्याज का जो पानी है वो मिक्स कर लें उसको। उसके बाद आप उसको एक चम्मच सुबह और एक चम्मच शाम को ले लें। 2-3 दिन के इस्तेमाल से रिज़ल्ट आपके सामने आ जाएगा और आपको छुटकारा मिल जाएगा। ये चैनल मेरा फ्री टोटका ट्रायर के नाम से है, और इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और बेल आइकन जो है उसको बटन उसका दबा दें, तो जो नई वीडियो, जो भी नया टोटका होगा तो वो आप तक पहुंच जाएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।